صدق الله مولانا العظيم. ایک مرتبہ بابا زدن دل کی گہرائیوں کے ساتھ آقائے نامدار گناہگاروں کے شفیع ہم آسیوں کے خطاؤں کو معاف کرنے والے ہم گناہگار امتیوں کو اپنی رحمت کے دامن میں چھپانے والے ہم بے سہاروں کو اپنی کملی کا سہارا دینے والے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على محمد وآل محمد وجل صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ابھی ناتو منقبت کا ایک دور چلا جس پر ہمارے اسد بھائی نے بہت پیاری گفتگو کرتے ہوئے یہ بتایا کہ آج یہ جو نعت ہم اپنی زبانوں پر رکھتے ہیں یا بتاتے ہیں وہ اصل میں وجہ کس ہے. لوگ عرف عام میں بتاتے ہیں کہ فلاں کی ایجاد ہے, فلاں نے سب سے پہلے نعت پڑھی, فلاں نے سب سے پہلے منقبت پڑھی, فلاں نے سب سے پہلے رسول کی شان میں قصیدے لکھے. غلط ہے. کائنات کا سب سے پہلا قصیدہ لکھنے والے کا نام جناب ابو طالب ہے. واہ جناب ابو طالب. لیکن آج ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کا ایک سیکٹ ایسا ہے کہ جو اس احسان کو مانتا نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ ہم معجزوں میں پھنسے ہوئے, جیسے کہ مولانا صاحب بتا رہے تھے کہ رسول کا چلنا دیکھو, رسول کا بیٹھنا دیکھو, رسول کھاتے کیسے ہیں وہ دیکھو, اما یہ بھی تو دیکھو کہ رسول کی زندگی تھی کیا. واہ ہم مان رہے ہیں غوث پاک کو, مانو کس نے منع کیا ہے؟ ہم مان رہے ہیں غریب نواز کو, مانو کس نے منع کیا ہے؟ ارے یہ بھی تو دیکھو کہ جس کا نام لے کر غوث پاک غوث پاک بنے, غریب نواز جس کا نام لے کر غریب نواز بنے, شاہ صفی جس کا نام لے کر آج مخدوم شاہ صفی بنے. آج ہم مسلمان جن کا کلمہ پڑھ کر مسلمان بنے ان کی زندگی ہے کیا؟ ہم کیا کہتے ہیں زندگی؟ زندگی بتاتے ہیں کہ ان کا تلوہ چاند کے برابر ہے. بس یہی ہے رسول کی تعریف. نہیں, رسول کی تعریف یہ نہیں ہے کہ ان کا چہرہ چودھویں کے چاند کی طرح, کیسے رسول چودھویں کے چاندی کی طرح ہے. واہ ہم یہ بھی تو دیکھیں کہ ان کی زندگی ہے کیسی. قرآن میں کہہ دیا گیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اور میں نے تمہارے رسول کو تمہارا اسوہ حسنہ یعنی رول ماڈل بنا کر بھیجا. ہم آج جشن عید میلاد النبی کی خوشیاں منا رہے ہیں, ذرا ہم یہ بھی تو دیکھیں کیا میرے رسول ہم سے خوش ہیں جن کی ہم خوشیاں منا رہے ہیں. کیا ہم وہ حق ادا کر رہے ہیں جس حق کو ادا ہمیں کرنا چاہیے؟ کرنا صرف اتنا ہے کہ قرآن نے کہہ دیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اب ترجمہ آسانی کے ساتھ, میں اپنے دوستوں بڑے مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں, بڑے بزرگ بیٹھے ہوئے تشریف رکھتے ہیں, میں اپنے چھوٹوں کے لیے ترجمہ کر دوں کہ اور تمہارا
आसान कर भेजा और आसान कर दूं, और तुम्हारे दरमियान तुम्हारे रसूल को तुम्हारा रोल मॉडल बनाकर भेजा और आसान कर दूं, और तुम्हारे दरमियान तुम्हारे रसूल को वो बनाकर भेजा कि जैसे वो करते हैं वैसे करो। वाह। अब इस आयत की तफसीर ये कहती है कि देखो रसूल क्या करते थे, रसूल रहते कैसे थे, उनका दिन कैसा था, उनकी रात कैसी थी, उनके बगल में कौन बैठता था, बगल से उठाया किसको करते थे, किससे मोहब्बत किया करते थे, किसको अपने दरवाजे से उठाया करते थे। जरा ये भी तो देखो कि रसूल से रसूल ने मुवद्दत के लिए किसको कहा। आज नात करीम पढ़ी गई, मकासदा पढ़ा गया, मरकबत पढ़ी गई, जिक्र किए गए, दरूद पढ़ा गया, क्या हमने उस दरूद को पढ़ने का वो हक अदा किया जो हक अदा करना चाहिए था। कुरान करीम ने ये कहा ना कि और तुम्हारे दरमियान तुम्हारे रसूल को तुम्हारा रोल मॉडल तुम्हारा आइडल बना कर, तो जरा हम ये भी तो देखें कि हमारे रसूल ने किया क्या जिंदगी में। सिर्फ हमारे रसूल के पास सिर्फ हमें बोलने के लिए सिर्फ मोजज़ात ही बाकी रह गए। दुनिया देख रही है कि चांद के दो टुकड़े हुए, दुनिया जानती है चांद के दो टुकड़े हुए, जरा जिंदगी रसूल की लोगों के सामने आईना बनाकर तो भेजी जाए ताकि पता ये चले। आज मुसलमान कौम को लोग कभी दहशतगर्द, आतंकवादी, मुनाफिक न जाने किन किन अल्फाज़ से याद करते हैं। वो दौर था जिस दौर पर रसूल दो जहां बज़ाहिर मौजूद थे, वो दौर और आज का दौर, क्या रसूल अल्लाह ने उस दौर को ज़हन पे रखकर आज का दौर सोचा होगा? क्या अगर हम आज के दौर पर अभी अगर मर जाएं, अभी हम फौत हो जाएं, क्या हमारे वो आमाल होंगे कि हम अपने रसूल को मुंह दिखा पाए? अरे जश्न ईद मिलाद नबी मना रहे हैं, उसकी खुशियां मना रहे हैं, जरा ये भी तो गौर किया जाए कि वो रसूल जिसकी विलादत का जश्न, जिसकी मौलूद का जश्न, जिसकी बेसत का जश्न हम मना रहे हैं, वो हमसे खुश है या नहीं? हमारे जिंदगी के एतवार क्या होते हैं? मैं बहुत माजरत चाहता हूं, मेरी गुफ्तगु इसी लहजे की होती। हमने रसूल अल्लाह को सिर्फ इतना वशम्स वद्दुहा सीमित कर दिया है, चांद के दो टुकड़े करने वाले के नाम पर सीमित कर दिया है। हमने रसूल को चौधरी के चांद से मुशाबहत देकर उनको वहां तक सीमित कर दिया, लेकिन क्या हमने ये देखा कि रसूल की जिंदगी थी क्या? उन्होंने हुक्म क्या नाफिज फरमाए? उन्होंने ये क्या बताया कि अपनी जिंदगी को गुजारने के लिए जियो कैसे? मेरे रसूल को हम हाजिर और नाजिर देखने वाला और मौजूद रहने वाला समझते हैं और दूसरी तरफ गुनाह करते हैं। जब अपने माँ बाप अपने बड़ों के सामने हम गुनाह नहीं कर सकते, जब हमारा अकीदा जिस वक्त ये हो गया सच्चाई के साथ कि हम रसूल अल्लाह को हाजिर और नाजिर समझते हैं, हम कभी गुनाह नहीं कर सकते। ये रसूल अल्लाह की जिंदगी की असलियत है कि बुजुर्गाने दीन फरमा रहे हैं कि सच्चाई के साथ जिस शख्स का यह अकीदा हो गया कि आपने रसूल को हाजिर और नाजिर जान लिया, वो शख्स कभी गुनाह नहीं कर सकता, वो शख्स कभी गुनहगार नहीं हो सकता। और जिस शख्स ने सच्चाई के साथ रसूल अल्लाह को हाजिर और नाजिर समझ लिया, वो इंसान आप 100% मेरी बात को आप गांठ बांध के आज रख लीजिएगा। लोग आज कहते हैं ना कि आज के मुसलमान ऐसे हैं, उस दौर के नबी क्या होंगे, क्योंकि हमारे जिंदगी के अतवार ही ऐसे हैं कि लोग हम पर अंगुष्ठ नुमाई करते हैं, लोग हम पर अंगुष्ठ नुमाई करते हैं। क्यों ना किरदार मुसलमान का ऐसा हो कि लोग ये कहें कि देखो मुसलमान आज के अगर ऐसे हैं तो इनका नबी कैसा हो गया। हमारे अतवार क्या, हमारी जहनीत क्या है? और सबसे बड़ी फिक्र तो हमारी हम मुसलमानों के अंदर इत्तेहाद ना होना। हम भाई भाई में लड़े, हम रिश्तेदारों में लड़े, हम पड़ोसियों में लड़े, क्योंकि
मुसलमानों के लिए एक चीज कही जाती है ना, एक बहुत बड़े ऑथर ने लिखा है कि चार मुसलमान एक सिमत उसी वक्त जा सकते हैं जब पांचवा कंधे पर हो। चार मुसलमान एक सीधे रास्ते पर उसी वक्त जा सकते हैं जब पांचवा कंधे पर हो, यानी जनाजे पर हो। हम पर इत्तेहाद भी नहीं, 800 साल हिंदुस्तान पर हुकूमत की हमने, और आज हम 0.01% ऐसे हैं कि जो मुत्तहिद हों, क्योंकि हमने इत्तेहाद ही नहीं किया। हमने अपने मुसलमान, हमारा क्या मसला, हम आपको सिर्फ इतनी चीज बताएं कि हम, हमारी सबसे बड़ी तकलीफ हम मुसलमानों की क्या है कि हम अपने मुसलमान भाई को देखकर खुश नहीं होते। हम अपने मुसलमान भाई को देखकर खुश नहीं होते, क्योंकि आज मुसलमान की हालत यह हो गई है कि हम अपने दूसरे मुसलमान के दुख से परेशान नहीं है, उसके सुख से परेशान है। ये हमारी सबसे बड़ी बस किस्मती है कि हम मुसलमान आज इस दौर में बैठे हुए, इस एरा में बैठे हुए हैं कि जब हम एक सुपर पावर थे और आज हम मुंतशर होकर लोग हम पर हुकूमत कर रहे हैं, लोग हम पर हुकूमत कर रहे हैं, अपने हुक्म नाफिज कर रहे हैं और हम खामोश होकर बैठे हुए। ये हमारी फिक्र है आज, ये हम मुत्तहिद नहीं थे तो हमारी आज ये हैसियत हो गई। फिर से कहें हम कि हमारे रसूल सिर्फ इस ईद मिलादुल नबी तक सीमित है? क्या इस मोजज़ात तक सीमित है? हरगिज नहीं। मैं इस चीज का बहुत बड़ा मुखालिफ हूं। हमारे घर के बच्चों को ये पता है, चाहे कोई पढ़ा लिखा हो या ना लिखा हो, कि मेरे रसूल ने चांद के दो टुकड़े किए थे। हम ये सब जानते हैं कि हमारे रसूल की खूबसूरती क्या थी, हम ये सब जानते हैं कि हमारे रसूल के मुजजात क्या क्या थे। जरा हम किरदार की भी कभी कभी गुफ्तगू किया करें कि मेरे रसूल ने इस दीन को फैलाने के लिए किन मुसीबतों का सामना पैदा किया। जिसने ईद मिलादुन नबी मनाने का सिर्फ ये मकसद ना हो कि हम मुजजात रसूल बयान करें, हम जरा ये बयान करें कि मेरे रसूल ने कितनी ठोकरें खाई हैं, कितने पत्थर खाए हैं। आज के दिन मुसलमानों का एक गुलदस्ता बना हुआ है जिसको दुश्मन तहस नहस करना चाहता है, और बल्कि बहुत से ऐसी चीज है कि हम खुद तहस नहस करते हैं, क्योंकि हम पर इत्तेहाद नहीं है, हम मुत्तहिद नहीं है। बचपन में अक्सर स्टोरी सुनते होंगे, किताबों में पढ़ते होंगे कि एक लकड़हारा था, उसके बच्चे थे, लकड़ियां दी अलग अलग, तोड़ दी उन बच्चों ने, जब एक साथ इकट्ठा करके दी तो कोई नहीं तोड़ पाया, तो बताया कि एकता में शक्ति। लेकिन हम मुसलमान अगर एकता रखते तो क्या इस मरतबा जुलूसे ईद मिलादुन नबी ना उठ पाते? हम अपने अपने अलग अलग झंडे पकड़े हुए थे, हम ये सोच रहे थे कि हम से ज्यादा, हम अगर खामोश बैठ जाएंगे तो हमारा पीछा हो जाएगा, हम अगर ऊंचे चले जाएंगे तो लोग हमारे पीछे आ जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। हमने तो रसूल को सियासत बना दिया। हमने सियासत ये बना लिया कि अगर हम मुत्तहिद होते तो आज वो भी होता जो हमने सोचा था। क्यों ना मुत्तहिद होकर हम लोग साथ में खड़े होकर प्रशासन के सामने इस चीज के बारे में कहते कि हमें परमिशन चाहिए, तो हमें परमिशन मिलती, बहुत सी जगहों पर मिली है, लेकिन यहाँ पे सबके अलग अलग ताजिए, सबकी अलग अलग सोचें, सबके अलग अलग फिक्र, सब अपने आप में रहनुमा, और कोई रहनुमा नहीं। अगर आप रहनुमा हैं तो आपने एक परचम के नीचे इन मुसलमानों को इकट्ठा क्यों ना किया? दावेदारी बहुत होती है कि हम सबसे बड़े, हम सबसे सुप्रीम। मैं कहता हूं मुझसे ज्यादा कमतर, मुझसे ज्यादा जलील कोई नहीं है, लेकिन कम से कम रसूल अल्लाह के नाम पे सियासत ना हो। मैं मौजूद नहीं था, जैसे ये खबर मुझे पता चली, मैंने कई लोगों को, कई मोतबर शख्सियात को फोन किया, सभी को मैंने पूछा कि क्या कि आप देख लीजिए फला देख लीजिए, मैं क्यों करूँ यार, इस सियासत में नहीं पढ़ना चाहिए।
दूसरी जगहों पर रुके, क्या हम मुसलमानों के अंदर इतनी ही ताकत थी कि हम उन चंद लोगों के सामने अपने घुटने तोड़ कर उनके सामने बैठ कर उनकी बातों को माने? हम मुहर्रम में थे मौजूद पिछले बार, हम सब मुत्तहिद हो गए थे एक साथ हुसैन के नाम पर, क्या हैसियत रह गई थी? हैसियत यह रह गई थी कि उनको हमारे सामने घुटने अपने तोड़ने पड़े और हमारे सामने हमारी बातों को मानना पड़ा, हम सब एक हो गए थे। लेकिन आज फिर हमारी सियासत अलग, तो अजीजाने गिरामी रसूल अल्लाह को उनकी जात को सियासत का अखाड़ा ना बनाया जाए, सबसे पहली बात। दूसरी चीज ये कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ मुजजात तक सीमित ना करें, जरा किरदार भी ये बताएं कि मेरे रसूल ने क्या क्या सहा है अपने।